है जो इस पॉइंट से पास कर रही है, और कंडीशन क्या गिवन है हमें उसके लिए, दैट द स्लोप ऑफ द टेंजेंट टू द कर्व एट एनी पॉइंट एक्स कॉमा वाई, स्लोप ऑफ द टेंजेंट यू नो दैट इज रिप्रेजेंटेड बाय डी वाई अपॉन डी एक्स, दैट इज इक्वल टू द सम ऑफ द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट. पॉइंट हमें गिवन है एक्स कॉमा वाई एंड वी आर गिवन दैट स्लोप ऑफ द टेंजेंट यानी कि डी वाई अपॉन डी एक्स इज इक्वल टू sum of the coordinates of that point. तो coordinates हमें x comma y given है, तो उनका sum will be x plus y. अब इसको हमें linear differential equation की form में लिखना है, तो this will be written as dy upon dx plus y को आप इधर ले आओगे, this is equal to x. y का coefficient आपका minus one है, तो p की value आ जाएगी आपकी minus one. q will be x and the same way आप इसको proceed करेंगे. First of all you will find out the integrating factor. So that is e integral of p dx, that is e integral of minus 1 into dx. P की value आपकी minus 1 थी, so this is e to the power minus x. अब आपने differential equation का जो general solution है वो निकालना है, so that is y into e to the power minus x is equal to integral of q into e to the power minus x dx. अब इसको आप integrate कर लेंगे using that parts, integrating by parts, and then you will simplify and get your answer. So this was your question number 16. So completion of the question you are to do yourself. Yahan pe integration by parts use karoge. X you will take as your first function and e to the power minus x you will take your as your second function. After this question number 17. इसमें जो main हमने बनानी है, जो function है हमारी differential equation है वो हमने बनानी है, that is given us ki स्लोप ऑफ द टेंजेंट टू द कर्व एट एनी पॉइंट एक्स कॉमा वाई इज इक्वल टू द सम ऑफ द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट. तो स्लोप ऑफ द टेंजेंट इज इक्वल टू सम ऑफ द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट. तो यहाँ से आपका उसको लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन की फॉर्म में लिख के इंटीग्रेटिंग फैक्टर देन सिंप्लीफाई करके जो आपके पास एक्सप्रेशन आएगा उसमें आपने एक्स इक्वल टू जीरो वाई इक्वल टू जीरो पुट करके सी की वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी है. देन क्वेश्चन नंबर 17 वी आर हैविंग. Question number 17 में we are given, find the equation of a curve passing through the point 0, 2. अब point जो है that is passing through 0, 2 means x को 0 और y को आपने 2 लेके चलना है. And you are given that the sum of the coordinates of any point on the curve, यानी कि sum of the coordinates of any point on the curve, so let the point be x plus y. तो sum इनका जो है that is given to be equal to, तो x plus y is equal to, this exceeds the magnitude of the slope of the tangent, to slope of the tangent dy upon dx to the curve at that point by 5, exceeds the magnitude of the slope of the tangent, to slope of the tangent is dy upon dx, exceed by 5 means this. अब आपने इसको अगेन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन की फॉर्म में लिख लेना है. तो x प्लस वाई इक्वल टू डी वाई अपॉन डी एक्स प्लस वाई को जब आप एक्सप्रेस करोगे लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन की फॉर्म में, तो दैट विल बी, पहले मैं इसको रीराइट कर लेती हूँ इस फॉर्म में. a इक्वल टू बी को मैंने b इक्वल टू a लिख लिया. नाउ डी वाई अपॉन डी एक्स माइनस प्लस वाई इधर ओके हो जाएगा, माइनस वाई इक्वल टू एक्स माइनस वाई. तो ये आपका q बनेगा एंड दिस will be p. p जो है वो आपका minus one बनेगा, coefficient of y जो है वो आपका p बनेगा. तो p again here in this question will be minus one. q will be x minus five. आप integrating factor निकालोगे and in the same way you will proceed as we have done in question number 16. आपके पास जब वो expression आ जाएगा, differential equation आ जाएगा, तो that is passing through 0, 2, तो x को 0 और y को 2 put करोगे and then you will get your answer. Question number 18, the integrating factor of the differential equation x into dy by dx minus y equal to 2x square is. आपको इसका integrating factor निकालना है, तो simply जो है हमें form given है x into dy upon dx minus y is equal to 2x square. तो इसको हमने पूरा solve नहीं करना, we are simply to find out the integrating factor. तो सबसे पहले dy by dx का coefficient आप 1 बना लेंगे, तो dividing both sides by x. अब हमारा जो p की value आएगी that will be minus 1 upon x.
अब इसका हमने क्या करना है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर इससे हमने निकालना है, तो दैट इज गिवन बाय ई रेज टू पावर इंटेग्रल ऑफ पी डी एक्स। इसको आप सिंप्लीफाई करोगे एंड यू विल गेट योर आंसर। सो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा 19, 1/x आपको पता है दैट इज द डेरिवेटिव ऑफ लॉग, तो लॉग की फॉर्म में आपका आंसर आ जाएगा इसका। अब क्वेश्चन नंबर 19 जो है दैट वन इज अगेन इन द फॉर्म ऑफ डी एक्स अपॉन डी वाई, तो दैट इज द डिलीटेड पार्ट। तो इस वाले एक्सरसाइज में से योर क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 12 एंड 19 आर डिलीटेड पार्ट्स। एक एक्सरसाइज 9.5 में से क्वेश्चन नंबर 10 जो है मैंने आपका छुड़वाया था कि डी एक्स अपॉन डी वाई वाली फॉर्म नहीं है, बट होमोजेनस में डी एक्स अपॉन डी वाई वाली फॉर्म आपकी है। लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में जो है वो डी एक्स अपॉन डी वाई वाली फॉर्म नहीं है, तो उसमें से एक ही क्वेश्चन 10th मैंने आपका छुड़वाया था, दैट वी आर डूइंग। दिस इज योर एक्सरसाइज 9.5, क्वेश्चन नंबर 10। सो अगेन आई एम रिपीटिंग, होमोजेनस में आपका जो डी एक्स अपॉन डी वाई वाली फॉर्म बन रही है दैट इज इन द सिलेबस, डी एक्स अपॉन डी वाई वाली फॉर्म जो डिलीटेड है दैट इज फ्रॉम द लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। सो वी आर गोइंग टू डू क्वेश्चन नंबर 10 ऑफ एक्सरसाइज 9.5। क्वेश्चन नंबर 10 था हमारे पास, सॉल्व द गिवन इक्वेशन। हमें गिवन है 1 माइनस ई टू द पावर एक्स अपॉन वाई इंटू डी एक्स, वन प्लस है यहाँ पे, दिस इज 1 प्लस ई टू द पावर एक्स अपॉन वाई डी एक्स प्लस ई टू द पावर एक्स अपॉन वाई इंटू 1 माइनस एक्स अपॉन वाई इंटू डी एक्स डी वाई, ये हमें गिवन है। अब देखो जो मुझे एक्सप्रेशन गिवन है दैट इज इन द फॉर्म ऑफ एक्स अपॉन वाई, तो जब हमारा ये एक्स अपॉन वाई की फॉर्म में गिवन है तो हमने क्या करना है, इसको रीराइट करना है डी एक्स अपॉन डी वाई की फॉर्म में। तो डी एक्स अपॉन डी वाई की फॉर्म में जब आप इसको लिखोगे, दिस इज योर एक्सरसाइज 9.5, क्वेश्चन नंबर 10 हम कर रहे हैं और यहाँ पे दिस इज इक्वल टू 0। तो इसको मैंने डी एक्स अपॉन डी वाई की फॉर्म में जब लिखना है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे इनको एक्सप्रेशंस को इंटरचेंज करेंगे, यानी कि ये चीज हम ले जाएंगे राइट हैंड साइड पे, तो दिस विल बिकम नेगेटिव। अब डी एक्स अपॉन डी वाई, क्योंकि एक्स अपॉन वाई वाली फॉर्म थी तो हम इसको डी एक्स अपॉन डी वाई वाली फॉर्म में लिखेंगे, तो दिस इज 1 माइनस एक्स अपॉन वाई, ये ऑलरेडी इधर है हमारे पास, देन ये चीज आ जाएगी हमारे। अब अगेन हमने क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे। सिंप्लीफाई करते हुए सिंपली हमने उसमें y इक्वल टू x अपॉन y अपॉन x इक्वल टू y पुट करते थे, इसमें x अपॉन y को v पुट करेंगे, उसमें हम y अपॉन x को v पुट करते थे, यहाँ x अपॉन y आपका v पुट होगा, यानी कि x इज इक्वल टू वी वाई। अब क्योंकि मुझे अगर मैं x अपॉन y को v से रिप्लेस कर रही हूँ तो dx अपॉन dy को भी रिप्लेस करना है, तो डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स विद रिस्पेक्ट टू y, v एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू y इज 1 प्लस x y एज इट इज इनटू dv बाय dy। तो जहां जहां उसमें x था आपका वहां वहां हमने y से रिप्लेस कर दिया, तो ये आ गया हमारे पास dx अपॉन dy इक्वल टू v प्लस y इनटू dv बाय dy। तो यहाँ ये रिप्लेसमेंट हो गई एंड दिस इज इक्वल टू यहाँ अगेन ई टू दी पार माइनस वी, वन माइनस वी अपॉन वन प्लस ई टू दी पार वी। अब ई टू दी पार माइनस वी जो है हमारे पास उसको हम डिनोमिनेटर में लेके आ सकते हैं, तो ये आपका बन जाएगा, या अगर आप चाहो तो ये न्यूमिनेटर में भी रहने दो, बाद में इसको हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं। अब ये वाला वी आप इधर ले जाओगे, सो दिस इज वी प्लस वाई इंटू डी वी बाई डी वाई is equal to e to the power minus v into 1 minus v minus v, ये वाला v इधर चला गया, and 1 plus e to the power v।
आगे फिर वही एलसीएम लोगे, सिंप्लीफाई करोगे, जो चीजें आपकी कैंसिल आउट हो रही हैं कैंसिल आउट करके यू विल गेट योर आंसर, वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म करके इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स एंड देन यू विल गेट योर आंसर. सो अगेन दिस यू आर टू कंप्लीट योर सेल्फ. नाउ मूविंग ऑन टू द मिसलेनियस एक्सरसाइज. मिसलेनियस एक्सरसाइज में अगेन आपको मैं फॉर्म्स बताऊंगी, क्योंकि जब मिक्स फॉर्म्स आ जाती हैं तो थोड़ा सा आपको जो है उसको ऑब्जर्व करना मुश्किल हो जाता है, तो प्रैक्टिस आपको खुद करनी है. क्वेश्चन नंबर वन सिंपली है कि फॉर ईच ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशंस गिवन बिलो इंडिकेट्स इट्स ऑर्डर एंड डिग्री. ऑर्डर आपने चेक करना है कि कितने मैक्सिमम ऑर्डर का आपको आपने उसको जो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन है वो आपको गिवन है किस ऑर्डर डेरिवेटिव तक, दैट विल बी द ऑर्डर, और उसकी जो पावर होगी दैट विल बी द डिग्री. और उसमें आपने ध्यान रखना है कि डिग्री विल बी नॉट डिफाइंड अगर वो आपका टी रेशियो का जो एंगल है वो डी वाई अपॉन डी एक्स या डी एक्स अपॉन डी वाई के फॉर्म में गिवन है. सो दिस यू नो हाउ टू डू. फर्स्ट एक्सरसाइज पे बेस्ड हैं ये क्वेश्चंस आपके. देन क्वेश्चन नंबर टू जो है आपका, फॉर ईच ऑफ द एक्सरसाइजेस गिवन बिलो वेरीफाई दैट द गिवन फंक्शन इज अ सॉल्यूशन ऑफ द कॉरेस्पॉन्डिंग डिफरेंशियल इक्वेशन. तो आपको एक फंक्शन गिवन है, उस फंक्शन को आपने चेक करना है कि वो जो उसके साथ में गिवन है डिफरेंशियल इक्वेशन वो उसका सॉल्यूशन है या नहीं है. जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में हमें गिवन है वाई इक्वल टू ए इंटू ई टू द पावर एक्स. दिस इज मिसलेनियस एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर टू पार्ट वन. फर्स्ट क्वेश्चन में ओनली यू आर टू फाइंड आउट द ऑर्डर एंड डिग्री. सेकेंड क्वेश्चन में फॉर ईच ऑफ द एक्सरसाइजेस गिवन बिलो वेरीफाई दैट द गिवन फंक्शन इज अ सॉल्यूशन ऑफ द कॉरेस्पॉन्डिंग डिफरेंशियल इक्वेशन. हमें गिवन है वाई इज इक्वल टू ए इंटू ई टू द पावर एक्स प्लस बी इंटू ई टू द पावर माइनस एक्स प्लस एक्स स्क्वायर. एंड वी आर टू शो दैट दिस इज द इसका जो आपका है कि दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन एक्स इंटू बी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर प्लस टू डी वाई बाई डी एक्स माइनस एक्स वाई माइनस टू इक्वल टू जीरो. अब इसको अगर आप देखोगे तो जो हमारा डेरिवेटिव है वो सेकंड ऑर्डर तक गया है, तो आपने इसका और डेरिवेटिव सेकंड ऑर्डर तक निकालना है. डी वाई बाई डी एक्स निकाल लोगे दैट विल बी इक्वल टू ए इंटू ई टू द पावर एक्स माइनस बी इंटू ई टू द पावर माइनस एक्स प्लस टू एक्स. देन सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव लोगे डी स्क्वायर वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर. ए इंटू ई टू द पावर एक्स का डेरिवेटिव जो है वो सेम रहेगा आपका ए इंटू e टू द पावर एक्स. देन इसका डेरिवेटिव हो जाएगा बी इंटू ई रेज टू पावर माइनस एक्स प्लस टू. अब ये डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर है, दिस इज डी वाई अपॉन डी एक्स. यहाँ पे वैल्यूज पुट करो, कैंसिलेशन हो जाएंगे आपकी, जो लेफ्ट हैंड साइड है दैट विल बी सिंप्लीफाइड टू द राइट हैंड साइड, यानी कि जीरो इक्वल टू जीरो आएगा. तो इन दिस वे यू हैव शोन कि ये जो फंक्शन है दैट इज हैविंग दिस सॉल्यूशन, दैट इज अ सॉल्यूशन ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन. सो ऑल ऑफ दीज पार्ट्स यू आर टू डू इन द सेम वे. जितने ऑर्डर तक का डेरिवेटिव आपका गिवन है उतने ऑर्डर तक का डेरिवेटिव निकाल के, चाहो तो आप यहाँ डायरेक्ट भी कर सकते हो, यहाँ वाई माइनस एक्स स्क्वायर आप इसको पुट कर सकते हो, ए इंटू ई टू द पावर एक्स प्लस बी इंटू ई टू द पावर माइनस एक्स को. देन डी वाई अपॉन डी एक्स की जो है वो वैल्यूज जो भी निकलेंगी आपकी वो यहाँ पुट कर सकते हो. अगर उस तरीके से बनाना आपको मुश्किल लगता है, पुट बोथ ऑफ दीज वैल्यूज इन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ जिसका आपको शो करना है कि ये डिफरेंशियल इक्वेशन बन रही है, उसमें पुट करो एंड इक्वल टू राइट हैंड साइड शो कर दो. देन क्वेश्चन नंबर थ्री एंड फाइव, दीज आर अगेन डिलीटेड. फॉर्म द डिफरेंशियल इक्वेशन वाले जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपके डिलीटेड पार्ट्स हैं. अब क्वेश्चन नंबर फोर देखो. क्वेश्चन नंबर फोर में हमें गिवन है प्रूफ दैट एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू सी इंटू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर जो है दैट इज जनरल सॉल्यूशन ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन एक्स क्यूब माइनस थ्री एक्स वाई स्क्वायर इंटू डी एक्स इक्वल टू वाई क्यूब माइनस थ्री एक्स स्क्वायर वाई इंटू डी वाई. तो
तो इसमें भी यही चीज हो जाएगी आपकी कि सिंपल हमने करना है, जो हमारे वेरिएबल्स हैं वो सेपरेट हो जाएंगे, वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म लगा के देन पुट, पहले इसको होमोजेनियस बन रही है, पहले आपको वाई इक्वल टू वी एक्स वाली फॉर्म में पुट करना पड़ेगा। तो जिसको हमने शो करना है यहाँ पे कि प्रूव करना है दैट दिस इज द जनरल सॉल्यूशन ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन, तो हम डिफरेंशियल इक्वेशन जो है उसको लेके चलेंगे। तो होमोजेनियस जो है पहले आप शो कर दोगे कि होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है एंड देन यू विल प्रोसीड। सो इक्वेशन हमें गिवन है एक्स क्यूब माइनस 3xy² इंटू dx इक्वल टू वाई क्यूब माइनस 3x² y इंटू dy। अब कैसे पता लगता है, एकदम देखते हैं कि कौन सी है ये पावर, यहाँ पे 3 है, xy² x की डिग्री 1 y की डिग्री 2 दोनों का सम इज अगेन 3, y की डिग्री 3 एंड x² y, तो 2 + 1 इज अगेन 3। तो यहाँ से आपको पता लग जाएगा कि दिस इज ऑफ द फॉर्म ऑफ होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन। तो ये आपका बन गया dy/dx, हम निकाल रहे हैं dx हम इधर ले गए, ये वाला एक्सप्रेशन आपका इधर आएगा, तो दिस इज x³ - 3xy² / y³ - 3x² y। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से एक्स क्यूब जो है वो कॉमन ले लेंगे न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर में से, तो न्यूमिरेटर में से एक्स क्यूब कॉमन लेके दिस इज 1 - 3y² / x² एक्स क्यूब का एक एक्स यहाँ पे था, अपॉन में भी सेम वे में एक्स क्यूब आपने कॉमन लिया, तो दिस इज y³ / x³, तो दैट कैन बी रिटन एज y/x³ - 3x² ऑलरेडी है, तो दिस विल बिकम y/x। तो ये हमारे पास बन गया dy/dx, तो दिस एक्स क्यूब विल गेट कैंसल। अब ये हमारी फॉर्म 1 - y/x वाली फॉर्म बन रही है, यानी कि दिस इज इक्वल टू एफ ऑफ वाई एक्स वाली फॉर्म है, सो द गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन इज होमोजेनस। तो अगेन सेम वे में y/x को आप वी पुट करोगे एंड देन यू विल सिंप्लीफाई। तो यहाँ पे ये आपकी होमोजेनस डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है, तो यू आर टू सिंप्लीफाई। क्वेश्चन नंबर 5th इज अगेन डिलीटेड वन। क्वेश्चन नंबर 6 जो है दैट इज dy/dx प्लस √1 + y² / 1 - x² = 0। तो यहाँ पे ये प्लस आप इधर ले जाओगे तो दिस विल बिकम माइनस। अब इसको जो है रूट को मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ अलग अलग करके, √ab जो है √a/b जो है दैट इज इक्वल टू √a/√b। अब वेरिएबल्स आपके सेपरेट हो जाएंगे एंड देन यू विल सिंप्लीफाई। तो ये हो जाएगा आपका 1/√1 + y² dy = 1/√1 - x² dx। इसको सिंप्लीफाई कर लोगे एंड देन यू विल गेट योर आंसर। यहाँ दोनों में नेगेटिव है, सो √1 - x² वाला जो है आपका फॉर्मूला लग जाएगा, तो आप सिंप्लीफाई कर लेंगे। नाउ नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा दैट इज क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 में भी आपको जो है गिवन है शो दैट द जनरल सॉल्यूशन ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन इज गिवन बाय दिस। तो जो डिफरेंशियल इक्वेशन है अगेन आपने उसको लेके चलना है, तो dy/dx जो है वो हमें गिवन है। क्वेश्चन नंबर 7 dy/dx प्लस y² + y + 1 / x² + x + 1 इज गिवन बाय, तो हमें वो शो करना है कि जो आपको यहाँ पे गिवन है दैट इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन। तो हम इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे, ये जो सॉल्यूशन आएगा वो गिवन सॉल्यूशन जो आपको है दोनों इक्वल आएंगे, तो इन दिस वे यू विल शो। तो प्लस वाली साइड हम इधर ले जाएंगे, दिस विल बिकम माइनस, देन वेरिएबल्स क्लियर कट हमें पता लग रहा है सेपरेट हो रहे हैं यहाँ पे, y² + y + 1 · dy = −\(1/x² + x + 1 dx। अब यहाँ पे आपने ध्यान रखना है कि y² + y + 1 वाली फॉर्म है, तो इसको मुझे परफेक्ट स्क्वायर बना के करना है, परफेक्ट
परफेक्ट स्क्वायर बना के करना है, मींस जो मेरा यहाँ वाई और एक्स का कोफिशियंट है डिवाइड दैट बाय टू उसके स्क्वायर को ले, तो इट मींस यहाँ पे मैं प्लस वन बाय फोर एंड माइनस वन बाय फोर कर दूंगी, तो दिस विल बिकम, एक साइड में कर देती हूँ, सेकेंड वाली जो है वो बिल्कुल सेम बनेगी, प्लस वन बाय फोर प्लस माइनस वन बाय फोर, और ये वाला प्लस वन जो है वो एज इट इज। उसके बाद आपको मैंने क्या बताया था कि जो चीज यहाँ पे स्क्वायर बन रही है वही आपने यहाँ लेना है, सो दिस विल बी y प्लस वन बाय टू का होल स्क्वायर, y का क्योंकि जो हमारा साइन है वो पॉजिटिव है तो a प्लस बी होल स्क्वायर वाला आपका फॉर्मूला लगेगा, एंड वन माइनस वन बाय फोर इज थ्री बाय फोर, 3 by 4 को further you can write down as root 3 by 2 whole square. अब ये form आपकी बन गई 1 upon x square plus a square वाली form बन गई है, 1 upon x square plus a square या a square plus x square that is 1 by a tan inverse x upon a, तो आप इसको simplify कर लोगे. Same way में इधर भी यही चीज बन जाएगी आपकी, x plus half whole square plus root 3 by 2 का square. तो इधर tan inverse x के फॉर्म में और 1 by a tan inverse x वाला फॉर्मूला लगा लोगे, वेयर आपका जो यहाँ है ये पूरा आप लेके चलोगे x के फॉर्म में, सो ये क्वेश्चन जो है यू विल कंप्लीट योरसेल्फ. क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8 में अगेन गिवन है फाइंड द इक्वेशन ऑफ द कर्व पासिंग थ्रू द पॉइंट 0, π/4. पासिंग थ्रू द पॉइंट 0, π/4 मींस x 0 y π/4 पे आपने वैल्यू ऑफ c निकालनी है लास्ट में, whose differential equation is sin x cos y dx plus cos x sin y. Again, इसमें भी आप राइट हैंड साइड पे ले जाओगे, वेरिएबल्स सेपरेट कर लोगे, sin x cos y dx. plus sin y cos x dy. This is equal to zero. अब प्लस को आप उधर ले जाओगे तो ये माइनस बन जाएगा, y वाली टर्म्स एक तरफ x वाली टर्म्स एक तरफ, तो दिस इज cos y, sin y इधर आ जाएगा, नेगेटिव साइन मैं इधर ही रख रही हूँ, यहाँ पे क्या है cos x अपॉन sin x. अब cos upon sin जो है that is cot, and आपका integral of cot जो है that is log of sin x, तो इधर log of sin y आ जाएगा, यहाँ पे log of sin x आ जाएगा, c भी आप log की term में ले लोगे and then you will simplify. So this is your question. मैंने ना यहाँ एक सेकेंड, आई थिंक मैंने कुछ मिस्टेक की है, यहाँ पे साइन एक्स कॉस वाई था तो हमने डी वाई उधर लेके गए, साइन वाई ऊपर आएगा, यहाँ पे देखो बेटे साइन वाई और डी वाई एक तरफ है तो मैंने यहाँ उल्टा लिख दिया, टैन की टर्म्स में बनेगा ये आपका, तो दिस विल बी साइन वाई अपॉन कॉस वाई, और यहाँ हो जाएगा डी एक्स और साइन एक्स एक तरफ है तो साइन एक्स अपॉन कॉस एक्स, मैंने जो है वो उल्टे लिख दिए थे न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर, तो दिस इज क्योंकि साइन वाई और डी वाई एक तरफ है तो साइन वाई और डी वाई अपॉन में कॉस वाई आएगा, एंड दिस इज इक्वल टू माइनस साइन एक्स कॉस एक्स अपॉन में आएगा एंड डी एक्स, सो दिस इज टैन वाई, तो टैन वाई का आप इंटेग्रल जो है दो तरीके से लेते हैं, दिस इज टैन एक्स, टेन वाई का जो है इंटेग्रल आप ले लो या तो माइनस लॉग ऑफ कॉस वाई या लॉग ऑफ सीकेंट वाई, सेम वे में यहाँ पे माइनस लॉग ऑफ कॉस एक्स या लॉग ऑफ सीकेंट एक्स, दैट डिपेंड्स ऑन यू कि आप सीकेंट की फॉर्म में लेना चाहते हो या कॉस की फॉर्म में, कॉस वाले के साथ नेगेटिव साइन लगेगा, सीकेंट वाले के साथ नेगेटिव साइन नहीं है, ये ध्यान रखना. सो दिस वॉज योर क्वेश्चन नंबर 8, और पॉइंट हमें गिवन है 0, π/4, तो लास्ट में जो है आपने वैल्यूज पुट करनी है, x की 0, y की π/4, एंड देन c की वैल्यू फाइंड आउट करके वापस दोबारा जो आपका सॉल्यूशन आया था उसमें पुट करेंगे, एंड देन यू विल गेट योर आंसर. नाउ मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 9. क्वेश्चन नंबर 9 जो है दैट इज 1 प्लस e टू द पावर 2x
डी वाई प्लस वन प्लस वाई स्क्वायर ई टू दी पावर एक्स डी एक्स इक्वल टू जीरो गिवन दैट वाई इक्वल टू वन व्हेन एक्स इज इक्वल टू जीरो. तो ये भी आपका वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म है, तो दिस यू विल डू योर सेल्फ. अब क्वेश्चन नंबर 11 थोड़ा सा अलग तरह का है, तो उसको अब आप ध्यान से देखना. क्वेश्चन नंबर 11 में वो हमें कह रहे हैं फाइंड अ पर्टिकुलर सॉल्यूशन ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन एक्स माइनस वन वाई इंटू डी एक्स प्लस डी वाई इक्वल टू डी एक्स माइनस डी वाई गिवन दैट वाई इक्वल टू माइनस वन वेन एक्स इज इक्वल टू जीरो. तो इस तरह का हमने क्वेश्चन जो है इस वे में कोई नहीं किया है, तो थोड़ा सा इसको ध्यान से देखना. बाकी अदरवाइज मोस्टली टाइप्स हम कर चुके हैं. तो इसमें हमें उसने कहा फाइंड अ पर्टिकुलर सॉल्यूशन ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन एक्स माइनस वाई इंटू डी एक्स प्लस डी वाई एंड दिस इज इक्वल टू डी एक्स माइनस डी वाई. हम क्या करेंगे, ब्रैकेट्स ओपन कर लेंगे और उसके बाद एक्स डी एक्स वाली टर्म्स एक तरफ और डी वाई वाली टर्म्स एक तरफ. दिस इज एक्स इंटू डी एक्स माइनस वाई इंटू डी वाई प्लस एक्स इंटू डी वाई माइनस वाई इंटू डी एक्स इज इक्वल टू डी एक्स माइनस डी वाई. अब हमने यहाँ पे क्या करना है, डी एक्स वाली टर्म्स जो है वो एक तरफ ले लेनी है और डी वाई वाली जो टर्म्स हैं वो एक तरफ ले लेनी है. तो एक्स डी एक्स माइनस वाई डी एक्स और उधर से माइनस डी एक्स हो जाएगा. दिस इज इक्वल टू ये माइनस वाई डी वाई उधर जाएगा तो दिस विल बिकम प्लस वाई डी वाई माइनस एक्स डी वाई माइनस डी वाई. तो यहाँ पे ये बन जाएगा आपका डी एक्स, आप कॉमन ले लोगे तो एक्स माइनस वाई माइनस वन एंड यहाँ से डी वाई अगर मैं कॉमन लेती हूँ क्योंकि एक्स माइनस वाई वाली मेरी फॉर्म बन रही है तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी माइनस वाई जो है कॉमन ले लेंगे. So that is x minus y plus 1. अब मुझे dy upon dx वाली फॉर्म बनानी है इसकी. तो dy upon dx जब हम बनाएंगे तो ये हमारा जो है डिनोमिनेटर में चला जाएगा. तो dy upon dx जो है that will be equal to ये डिनोमिनेटर में आएगा x minus y minus 1 upon x minus y plus 1 और नेगेटिव साइन यहाँ. तो अब हमने जो है ये फॉर्म बन गई हमारी डी वाई अपॉन डी एक्स इज इक्वल टू माइनस एक्स माइनस वाई माइनस वन अपॉन एक्स माइनस वाई प्लस वन. तो ये वाला नेगेटिव साइन मैं दोबारा से रीराइट कर सकती हूँ. ब्रैकेट अगर मैं खोलूंगी तो माइनस इंटू माइनस प्लस वन बन जाएगा माइनस एक्स माइनस वाई और अपॉन में मैं इसको भी इसी फॉर्म में लिखूंगी प्लस एक्स माइनस वाई. यहाँ पे मैंने क्या किया है इसको एक ब्रैकेट में ले लिया. ये नेगेटिव साइन जब मैं अंदर लेके गई तो ये पॉजिटिव था, ये आपका नेगेटिव बन गया. माइनस इंटू माइनस आपका प्लस वन बन गया. सो दिस इज वन माइनस एक्स माइनस वाई और डिनोमिनेटर में भी मैंने इसी फॉर्म में कर लिया, ए प्लस बी को बी प्लस ए की फॉर्म में लिख लिया. अब जब इस तरह के क्वेश्चन आ जाएंगे आपके पास जिसमें कॉन्स्टेंट के साथ एक्स माइनस वाई है तो इसमें जो है आप ना तो वेरिएबल सेपरेट कर पा रहे हो, ना ये आपकी होमोजेनस बन रही है, ना ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बन रही है. तो इस तरह के लिए हमें जो है जहाँ पे x माइनस वाई या x प्लस वाई न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में दोनों में है बट हम उसको सेपरेट नहीं कर पा रहे कि वेरिएबल्स हम उनके अलग नहीं कर पाते हैं, वहाँ हम क्या करते हैं इस x माइनस वाई या x प्लस वाई को t पुट कर लेते हैं. x माइनस वाई को t पुट करोगे तो अब अगेन हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे डी वाई बाई डी एक्स निकालना है. तो डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स ले लेंगे, वन माइनस डी वाई अपॉन डी एक्स इज इक्वल टू डी टी अपॉन डी एक्स विद रिस्पेक्ट टू x हमने दोनों तरफ डेरिवेटिव लिया. तो वन माइनस डी टी अपॉन डी एक्स इज इक्वल टू डी वाई अपॉन डी एक्स यानी कि डी वाई अपॉन डी एक्स को हम रिप्लेस कर देंगे वन माइनस डी टी अपॉन डी एक्स से और इधर एक्स माइनस वाई को हम रिप्लेस कर देंगे टी से. सो दिस इज वन माइनस टी अपॉन वन प्लस टी. तो ये हमारे पास बन गया वन माइनस डी टी अपॉन डी एक्स इज इक्वल टू वन माइनस टी अपॉन वन प्लस टी. अब मुझे डी टी अपॉन डी एक्स एक तरफ रखना है तो इसको मैं उधर ले जाऊंगी और ये वाली टर्म में इधर ले आऊंगी वन माइनस टी अपॉन वन प्लस टी.
अब इसको अगेन आप सिंप्लीफाई करोगे एलसीएम लेके, तो दिस विल बी 1 प्लस t माइनस 1 प्लस t अपॉन में 1 प्लस t, दिस इज इक्वल टू dt अपॉन dx, -1 प्लस 1 आपका कैंसिल आउट होके दिस इज 2t अपॉन 1 प्लस t इक्वल टू dt अपॉन dx। अब फिर से क्या करोगे, इसको वेरिएबल्स से सेपरेट करके सिंप्लीफाई करोगे। सो दिस यू आर टू कंप्लीट योर सेल्फ। आप चाहो तो जो है इसको 2 को इधर रख लेना तो इजी हो जाएगा आपका। 2 dx इज इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ 1 प्लस t अपॉन t dt। तो 1/t का इंटीग्रल आपका लॉग t आ जाएगा, t/t विल गिव यू 1, तो उसका इंटीग्रल विल बी t, इधर 2x आ जाएगा, t को बाद में आपने x-y से रिप्लेस करना है। सो इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं हमारे प्रीवियस एक्सरसाइज में नहीं आए थे, तो यू आर टू टेक केयर ऑफ दिस कि जहाँ पे हमारी फॉर्म इस तरीके की बनती है कि जहाँ जहाँ पे मैं कांस्टेंट और x+y या x-y वाली टर्म को अलग नहीं कर पा रही, यहाँ पे y अपॉन x वाली फॉर्म भी नहीं बन रही, क्योंकि अगर आप x कॉमन लोगे तो दिस विल बिकम 1/x। तो यहाँ जो है हमारा ना ये होमोजेनस डिफरेंशियल इक्वेशन है, ना मैं इसको लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन की फॉर्म में लिख पा रही हूँ, ना यहाँ मेरे डायरेक्टली वेरिएबल्स सेपरेट हो रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस में या x+y बनता है या x-y बनता है, उस x+y या x-y व्हाटएवर इज गिवन यू रिप्लेस दैट विद सम अदर वेरिएबल, जैसे मैंने यहाँ पे t से रिप्लेस किया है, देन क्योंकि इधर मेरा dy/dx था तो इसको भी t की फॉर्म में लिखना पड़ेगा, तो हमने वहां से dy/dx की वैल्यू कैलकुलेट की। सो दिस वाज योर क्वेश्चन नंबर 11। नाउ क्वेश्चन नंबर 12। इन क्वेश्चन नंबर 12 अगेन यू आर हैविंग दिस इज अ लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, जिसमें आपका जो p है दैट विल बी 1 अपॉन रूट x, एंड जो आपका आपने क्या करना है इसमें, सिंपली जो आपका dx/dy है उसको आप राइट हैंड साइड पे ले जाओगे, तो 1 से मल्टीप्लाई होके दैट विल बिकम dy/dx। तो आपके पास जो एक्सप्रेशन है दैट विल बी रिड्यूस्ड टू e^(-2√x/√x) -1/√x(y)=1 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो dy/dx रह जाएगा। तो दिस इज योर पी विद साइन लेना है, और इसको पहले आप उधर ले जाओगे तो प्लस में आ जाएगा ये आपका, तो दिस विल बी योर पी dy/dx + py=, ये वाली टर्म जो है वो आपकी क्यू बन जाएगी, एंड देन वी विल सिंपलीफाई। क्वेश्चन नंबर 13 इज अगेन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, जिसमें डायरेक्ट फॉर्म में गिवन है, जिसमें आपका cot x जो है दैट विल बी p और q जो है दैट विल बी 4x cosec x। देन क्वेश्चन नंबर 14 अगेन वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, तो दिस यू विल डू योर सेल्फ। क्वेश्चन नंबर 15 में सिर्फ आपको मैं एक एक्सप्रेशन बना देती हूँ, आई विल टेक 2 मोर मिनट। एक्सप्रेशन आपकी जो फंक्शन है वो मैं आपको बता देती हूँ कि कैसे बनेगी। 9th B स्टूडेंट बच्चे ये ज्वाइन एट 9:40, हमें गिवन है पॉपुलेशन ऑफ अ विलेज इंक्रीजेस कॉन्टिन्यूअसली एट द रेट प्रोपोर्शनल टू द नंबर ऑफ इट्स इनहेबिटेंट्स प्रेजेंट एट एनी टाइम। पॉपुलेशन इंक्रीजेस है तो dp/dt, यानी कि देयर इज अ चेंज इन द पॉपुलेशन, इंक्रीजेस एट द रेट प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ इट्स इनहेबिटेंट्स प्रेजेंट एट एनी टाइम, यानी कि दिस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पी। लेट पी जो है वो हमारे पास अगर प्रेजेंट पॉपुलेशन है तो रेट ऑफ चेंज ऑफ पॉपुलेशन इज प्रोपोर्शनल टू द नंबर ऑफ इनहेबिटेंट्स प्रेजेंट एट एनी टाइम। उसके बाद वो कह रहे हैं द पॉपुलेशन ऑफ द विलेज वॉज 20,000 इन 1999, यानी कि बिगिनिंग जो भी उन्होंने हमें दी उस टाइम पे पॉपुलेशन गिवन है 20,000, एंड इन 2004 यानी कि आफ्टर 5 ईयर्स इट इज 25,000। तो टी इक्वल टू 5 पे पॉपुलेशन है 25,000। तो ये आपने, क्योंकि जब आप यहाँ से प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओगे तो दिस विल बी इक्वल टू सम कांस्टेंट टाइम, तो कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करके dp/dt इज इक्वल टू लैम्डा टाइम्स पी आ जाएगा। जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो लैम्डा और सी टू आपके अननोन्स होंगे, तो वो टू अननोन्स आपके यहाँ से निकल जाएंगे।
उसने क्या कहा, व्हाट विल बी द पॉपुलेशन ऑफ द विलेज इन 2009, यानी कि टी इक्वल टू 10 के यू आर टू फाइंड आउट टी। तो इस तरह का क्वेश्चन हमने किया हुआ है, सो अगेन दिस यू विल डू योरसेल्फ। सो इन द होमवर्क पार्ट यू आर टू कंप्लीट दिस मिसलेनियस एक्सरसाइज एज वेल एज द लेफ्ट क्वेश्चंस ऑफ 9.6। क्वेश्चन नंबर 17 इज अगेन डिलीटेड, मिसलेनियस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 17 डिलीटेड है। सो विथ दिस योर दिस चैप्टर इज ओवर। सो टुमारो यू आर हैविंग योर क्लास एट 8:30। फर्स्ट क्लास विल बी 8:30 टू 9:30 एंड द सेकेंड वन विल बी 10 ऑनवर्ड्स। जितना आपका रह जाएगा, चाहे वो 10:30 पे खत्म हो चाहे वो 10:11 पे खत्म हो। सो 8:30 शार्प यू आर टू ज्वाइन टुमारो। थैंक यू, हैव अ नाइस डे। 9th बी बच्चे यू आर टू रीजॉइन 9:40 पे, आप रीजॉइन करेंगे।